हेलो दोस्तों, मैं आपका हनी मैकेनिक फिर से छोटी सी जानकारी के साथ। जो हमारी मारुति की स्विफ्ट डिज़ायर, इसके अंदर क्या था, इसके अंदर चेक इंजन की लाइट आ रही थी। मैंने इसके अंदर लैपटॉप लगाया तो इसमें मुझे पता लगा जो इसके जो ऑटो सेंसर होता है मेरे इस पर काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर आया होता है। इसी के कारण हमारी गाड़ी झटके ले रही थी। इसमें ऑटो सेंसर का फॉल्ट बताया था, इसमें ऑटो सेंसर मिसफायर बताया था, मतलब ऑटो सेंसर इसका कम काम कर रहा था, जिसके कारण हमारी गाड़ी झटके और उठने में थोड़ी दिक्कत कर रही थी। मैंने इसके सारे सेंसर खोल लिए हैं, ये क्रैंक सेंसर, ये मैप सेंसर, ये इसका ऑटो सेंसर, और हम इन्हें साफ़ करके लगाएंगे। जो हमारी जो समस्या थी वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें।